So there are four ways in which we can remove deadlock. Deadlock removal क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर deadlock लग जाएगा तो कोई भी process run नहीं हो पाएगी, इसीलिए deadlock को remove करना जरूरी है. तो हमारे पास operating system के अंदर चार तरीके हैं जिससे हम deadlock को remove कर सकते हैं. सबसे पहला है deadlock ignorance, second one is deadlock prevention, third one is deadlock avoidance, and fourth one is deadlock detection and recovery. So out of these, this one and this one are very easy, very very easy, and most of the operating systems like Windows, Linux uses these two methods. Ignorance is very simple, deadlock ho gaya, ignore karo. Why? Because for home computers, users are interested in playing videos, listening music, and let's say agar deadlock lag gaya और सारी प्रोसेसेस बंद हो गई, तो उसमें डेडलॉक को हटाने के लिए बहुत सारी कैलकुलेशंस करनी पड़ेंगी, जिसकी वजह से सिस्टम और स्लो हो जाएगा, परफॉर्मेंस बहुत डिग्रेड हो जाएगी. तो उससे अच्छा है कि वो इग्नोर करें और लेट द यूज़र डिसाइड कि उसको रीस्टार्ट करके दोबारा सिस्टम ऑन कर ले, और डेडलॉक जब रीस्टार्ट करेगा तो हट ही जाएगा. बहुत सिंपल तरीका है. तो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ नहीं करता, सिंपली डेडलॉक लग रहा है या नहीं लग रहा है उसको इग्नोर करता है. दिस वन इज डेडलॉक डिटेक्शन एंड रिकवरी. सो इसके अंदर क्या करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, अगर डेडलॉक लगता है तो उसको वो डिटेक्ट कर लेता है कि डेडलॉक लग गया, और बाद में देर आर सम एल्गोरिदम्स थ्रू विच इट कैन रिकवर इट. वी विल स्टडी इट लेटर ऑन इन दिस वीडियो. वी विल स्टडी डेडलॉक प्रिवेंशन. सो दिस वन इज इन दिस वीडियो एंड अवॉइडेंस इन नेक्स्ट वीडियो. सो लेट्स स्टार्ट विद डेडलॉक प्रिवेंशन. इग्नोरेंस इज सिंपल, जस्ट इग्नोर द डेडलॉक एंड लेट द यूजर डिसाइड टू रीस्टार्ट द कंप्यूटर अगेन इंस्टेड ऑफ डूइंग heavy calculations in order to remove the deadlock. Now let's see deadlock prevention. Deadlock prevention is easy. How? So you have to just remove or violate one of the four conditions. So in last video we have studied four conditions. So pehli condition thi mutual exclusion, dusri condition thi hold and wait, the third condition is no preemption, and the fourth one is circular wait. So in deadlock prevention, we forcefully try to violate one of these four condition. अब कैसे करेंगे वो देखते हैं. So what it do in deadlock prevention? One of the four essential condition is violated. So first condition is mutual exclusion. So if we violate mutual exclusion, what it will become? No mutual exclusion. So how to remove or violate mutual exclusion? Just make your resources shareable. Simple. So resources are to be shared. Make resources shareable. But there is a problem. What is the problem? There are few resources which are inherently non-shareable. Inherently non-shareable means कि वो resources को कभी भी shareable नहीं बनाया जा सकता. For example, printer, उसको आप shareable नहीं बना सकते हैं. So what is the problem? Few resources are inherently non-shareable. अगर सारे रिसोर्सेज को शेयरेबल बना देंगे तो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी. कैसे? देखिए, लेट से P1 एक प्रोसेस है, P2 एक प्रोसेस है, R1 एक रिसोर्स है, R2 भी एक रिसोर्स है. अब R1 P1 के पास है, R2 P2 के पास है. P1 ने R2 को रिक्वेस्ट किया, लेकिन R2 P2 के पास है, तो इससे क्या हुआ, ये अभी अवेलेबल नहीं हो पा रहा है P1 के लिए. लेकिन अगर R2 सपोज शेयरेबल था तो इसको दो लोग शेयर कर सकते हैं, P2 भी शेयर कर सकता है और P1 भी शेयर कर सकता है, दोनों प्रोसेस शेयर कर सकते हैं. तो अगर शेयरेबल है ये, तो P1 के पास भी आ जाएगा ये, और दोनों R2 को यूज कर सकते हैं, तो कोई डेडलॉक लगेगा ही नहीं कभी. ऐसे ही R1 अगर शेयरेबल होता और P2 को चाहिए तो R1 भी P2 को मिल जाता. तो बीइंग इन दिस साइकिल देन ऑल्सो दे आर इन deadlock free
form. Why? Because the resources are shareable. So if you can make resources shareable, then there is no problem. But few resources are inherently non-shareable. Hum sare resources ko shareable nahi kar sakte. For example, printer, which cannot be shareable. So no mutual exclusion to aap nahi kar paoge har case mein. So no use. So next one is hold and wait. तो होल्ड एंड वेट को हम क्या करेंगे, वायलेट करने के लिए नो होल्ड एंड वेट कर देंगे. हम क्या करना चाहते हैं कि डेडलॉक अगर लग जाए तो ये प्रोसेसेस जो डेडलॉक साइकिल में हैं उनमें से सारे प्रोसेसेस की जगह एक प्रोसेस को ऐसा करेंगे कि वेट ना करना पड़े. तो उससे क्या होगा, हर एक प्रोसेस वेट नहीं करेगा और होल्ड एंड वेट की साइकिल टूट जाएगी. तो इसको करने के लिए हमारे पास क्या करेंगे, हम सबसे पहला स्टेप है ऑल रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोसेस इज गिवन ड्यूरिंग स्टार्ट. जब भी प्रोसेस रन करना चाहता है तभी उसकी सारी रिक्वायरमेंट्स दे दो. लेट से P1 है, एक प्रोसेस है रन करना चाहता है, उससे हम स्टार्टिंग में ही पूछ लेंगे कौन कौन से रिसोर्सेज चाहिए. उसने कहा R1 चाहिए, R2 चाहिए, R3 चाहिए. अब अगर तीनों रिसोर्सेज अवेलेबल हैं तो हमने P2-1 को एग्जीक्यूट करने की परमिशन दी. अगर तीनों में से लेट से R3 रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, सिर्फ R1 और R2 अवेलेबल है, तो हमने P2 को चलने ही नहीं दिया, क्योंकि बाद में जाके फिर ये इसको रिक्वेस्ट करेगा और फिर डेडलॉक होने के चांसेस हैं. तो हमने पहले ही सारी रिक्वायरमेंट प्रोसेस की स्टार्टिंग में ही पूछ ली है. और उसके बाद अगर बीच में उसने रिक्वेस्ट की भी तो हम क्या करेंगे, रिलीज ऑल रिसोर्सेज बिफोर अ प्रोसेस रिक्वेस्ट फॉर अ न्यू रिसोर्स. ओके, सो नाउ अब लेट से आपके पास P1 प्रोसेस था, R1, R2, R3 की रिक्वेस्ट की, तीनों रिसोर्सेज खाली थे, तो आपने क्या किया, P1 को R1 असाइन कर दिया, R2 असाइन कर दिया, R3 असाइन कर दिया. अब ये चल रहा है, लेकिन एक 1 out of 1 billion केसेस ऐसा हो सकता है कि इन बिटवीन R4 की जरूरत पड़े इसको. अब R4 रिसोर्स के बारे में इसने शुरुआत में नहीं बताया था, और ये रिसोर्स लेट से P2 ने पहले से यूज किया हुआ है, असाइंड है, तो R4 तो अभी अवेलेबल है नहीं, और P1 जो है वो उसको रिक्वेस्ट कर रहा है, और P2 R3 की वेट कर रहा था. तो यहाँ पे ये एक साइकिल लग बन गई. अब देखिए ये वाली एक साइकिल है, ठीक है, तो इसकी वजह से डेडलॉक लग सकता है. तो इसको रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसको बोलेंगे कि आप इस रिसोर्स को रिक्वेस्ट करने से पहले, ये R4 रिसोर्स को रिक्वेस्ट अगर आप कर रहे हो जो कि P2 के पास है, उससे पहले ये सारे रिसोर्सेस को छोड़ना पड़ेगा. रिलीज ऑल रिसोर्सेज बिफोर अ प्रोसेस रिक्वेस्ट फॉर न्यू रिसोर्स. तो P1 को ये R1, R2 और R3 सबको छोड़ना पड़ेगा और रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी सबको अगेन. सो R4 को भी रिक्वेस्ट करें. अब क्या होगा, ये P2 के पास R4 था ऑलरेडी, और ये लेट से R3 की वेट कर रहा था, तो R3 तो इसने लीव कर दिया ना, तो ये क्या होगा, इसको असाइन हो जाएगा. थोड़ी देर बाद R4, R3 दोनों मिल गए हैं, तो P2 यूज करके R4 को भी रिलीज कर देगा, R3 को भी रिलीज कर देगा. अब ये सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हो गए, तो P1 को भी मिल जाएंगे. तो इसीलिए क्या करेंगे, अगर हमारे पास कोई प्रोसेस स्टार्ट करना चाहता है तो उससे हम स्टार्टिंग में पूछेंगे कौन कौन से रिसोर्सेज की जरूरत है. सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे तभी वो प्रोसेस को रन करने की परमिशन मिलेगी. अगर बीच में कोई और रिसोर्स की जरूरत पड़ती है तो पहले पुराने वाले रिसोर्सेज को लीव करे, रिलीज करे, और फिर दोबारा सारे रिसोर्सेज को रिक्वेस्ट करे. ये नो होल्ड एंड वेट कहता है. द थर्ड वन इज नो प्रीएम्पशन. सो अगर नो प्रीएम्पशन को हमें हटाना है, ये हमारा नो प्रीएम्पशन है, इसको अगर हमें हटाना है तो हम क्या करेंगे, प्रीएम्पशन कर देंगे. मतलब अब हम प्रोसेसेस को पावर देंगे रिसोर्सेस को स्नैच करने की. सो हायर प्रायोरिटी प्रोसेसेस कैन स्नैच द रिसोर्सेस फ्रॉम लोअर प्रायोरिटी प्रोसेसेस. हायर प्रायोरिटी प्रोसेसेस
can preempt or snatch the resource from low priority process. अगर कोई ताकतवर इंसान है तो वो कमजोर इंसान से चीजें छीन सकता है, या अगर कोई कमजोर इंसान है तो वो ताकतवर इंसान को अपने आप ही हैंड ओवर कर दे रहा है। इसको सिर्फ समझने के लिए बता रहा हूं मैं, अदरवाइज आप इसको लिटरली मत लीजिएगा। लोअर प्रायोरिटी प्रोसेस रिलीजेस रिसोर्सेज व्हेन इट कैन नॉट एक्वायर रिसोर्सेज हेल्ड बाय हाई प्रायोरिटी प्रोसेस। या तो हायर प्रायोरिटी प्रोसेस लो प्रायोरिटी प्रोसेस से रिसोर्सेज छीन लेगा, या फिर लोअर प्रायोरिटी प्रोसेस अपने आप ही रिसोर्सेज को रिलीज कर देगा अगर वो रिसोर्सेज को एक्वायर नहीं कर सकता, कैन नॉट एक्वायर रिसोर्सेज फ्रॉम हायर प्रायोरिटी प्रोसेस, तो नो प्रीएम्प्शन को हम प्रीएम्प्ट कर देंगे। सिंपल है, अगर P1 की प्रायोरिटी लेट से ज्यादा है P2 से, सो क्या करेगा, P1 इस P2 से रिसोर्सेज को स्नैच कर लेगा, या P2 की प्रायोरिटी कम है P1 से तो क्या करेगा, P2 अपने आप ही रिसोर्सेज को छोड़ देगा क्योंकि ये P1 से नहीं छीन सकता है रिसोर्सेज। ओके, एंड द लास्ट वन इज सर्कुलर वेट, सो उसको हम क्या करेंगे, नो सर्कुलर वेट। नो सर्कुलर वेट कैसे करेंगे, पहले हमारे पास लेट से ये चार प्रोसेस थे, R1 P1 के पास है, R2 P2 के पास है, R3 P3 के पास है, R4 P4 के पास है। P1 को R2 चाहिए, P2 को R3 चाहिए, P3 को R4 चाहिए और P4 को R1 चाहिए। ये एक साइकिल बनी रही है, देखिए ये एक साइकिल है। अगर मैं इस साइकिल को ब्रेक कर दूं, लेट से ये वाली एज हटा दूं, तो क्या रह जाएगा, सिर्फ इतना रह जाएगा ये वाली, और ये एक इंक्रीमेंटल लाइन है, साइकिल नहीं है। सो इसको हटाने के लिए मैंने क्या किया, नाउ आई एम ओनली अलाउइंग टू रिक्वेस्ट अ रिसोर्स बाय अ प्रोसेस इन इंक्रीमेंटल ऑर्डर। तो एक ऑर्डर में ही रिसोर्स को आप रिक्वेस्ट कर सकते हो, मतलब लेट से P1 का नंबर 1 है, ये 2 को रिक्वेस्ट कर सकता है, 3 को भी रिक्वेस्ट कर सकता है, 4 को भी कर सकता है, लेकिन 0 अगर कोई R0 है तो उसको नहीं कर सकता। ऐसे ही P2 कैन रिक्वेस्ट R3 और R4 बट नॉट R1 और R0। ऐसे ही P3 कैन रिक्वेस्ट R4 और R5 और लेट से अगर कोई और भी रिसोर्सेज हो आगे तो उनको रिसोर्सेज को रिक्वेस्ट कर सकता है बट नॉट R2 और R1 और R0। तो P4 R1 को रिक्वेस्ट नहीं कर सकता, तो ये वाली रिक्वेस्ट लाइन हट जाएगी, और ये हट जाएगी तो सर्कुलर वेट हट जाएगा। सो हियर व्हाट वी डू इज प्रोसेसेस कैन रिक्वेस्ट रिसोर्सेज ओनली इन असेंडिंग ऑर्डर फॉर एग्जाम्पल। ओके, सो ये वाली प्रॉब्लम इससे दूर हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से अगर हम ये चारों में से कोई एक कंडीशन हटा दें तो हमारा डेडलॉक प्रिवेंट हो जाएगा। सो वी विल सी क्वेश्चंस ऑन दिस आफ्टरवर्ड्स एंड इन नेक्स्ट वीडियो वी विल सी डेडलॉक अवॉइडेंस इन विच अ बैंकर्स एल्गोरिदम विल कम इन टू पिक्चर एंड इन गेट देर आर लॉट ऑफ क्वेश्चन ऑन बैंकर्स एल्गोरिदम विच केम इन वेरियस ईयर्स इन गेट एग्जाम। सो इफ यू हैव गॉट टाइम यू कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।